एडजस्ट कर दो। ये बता रहे थे ये वाला किस टाइम होता है ज़्यादा? पूरे दिन रात में भी होता है? गुड, वेरी गुड। ऊपर देखो, कोनी पकड़ो, इससे यहाँ पकड़ो, नीचे रखो, हाथ बिल्कुल लॉक करो। गुड। L5S1 को यहाँ पैल्पेट करते हैं और इधर इसको एडजस्ट करते हैं। गुड, वेरी गुड। सिर के पीछे ऐसे हाथ रखो। एक बार इधर से सीधे होकर लेटो, छोड़िए, रिलैक्स, हाथ हाथ हाथ। गुड, रख लो ऐसे ही, ठीक है। देख सकते हो इसमें राइट लेग छोटी है, लेफ्ट की जो लेग लेंथ इधर को है। फॉर एग्जांपल इसको ऊपर की ओर और इसको नीचे की ओर देख सकते हो, ठीक है। गुड, वेरी गुड, गुड, वेरी गुड। पैर सीधा करो, यही था ना, इसी वाले साइड में। उठाओ ये पैर ऊपर, ओके, सीधा करो पैर, बिल्कुल सीधा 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 सीधा, मुड़ा हुआ है ऐसे ही, ठीक है, ढीला रखना। गुड, वेरी गुड। सीधा लेटो, गुड गुड, थोड़ा पीछे हो जाओ, बस, ओके। ये था ना वो वाला, इस साइड ही पेन था ना। खिंचाव आएगा यहाँ से लेके ऊपर तक, बताना, ठीक है इतना। बस बस बस, 5। उठ के बैठो, इस साइड। गुड, गुड, वेरी गुड। सीधे हो जाओ, एक बार और, वेरी गुड। सीधे हो जाओ, एक बार और, सीधे हो जाओ, एक बार और, सीधे हो जाओ, करो। ये तो मैं पहले भी करता था ये वाली एक्सरसाइज ना। अच्छा, हाँ, पर अब ये 1-1.5 महीने से बंद कर रखी है बिल्कुल। इतना इधर से करना, वॉक करो, किसी मूवमेंट में आपको थोड़ा सा भी नजर आए। हो रहा नहीं हो रहा? नहीं, फिलहाल तो नहीं। नॉर्मल वॉक करो, सब मूवमेंट से वॉक करो, जैसे चाहे वैसे, टेढ़ी मेढ़ी टांग सब तरफ से रख के। हाँ, पर आगे की ओर मत झुकना अभी, अभी नहीं झुकना ही नहीं है अभी अभी के चक्कर में भूल जाऊँ घर कहने के लिए, तो घर झुक के देखो, आगे की ओर कभी नहीं झुकना है अभी, ठीक है। अच्छा, हाँ, बाकी चीज़ें मैंने आपकी अलाइन कर दी हैं पूरी तरह से, ही नहीं है कभी। अब भी नहीं झुकना है, अच्छा, अपने आपको अभी नहीं दिक्कत है, आप पूरी तरह से ठीक हो जाओगे, मसल स्ट्रेंथ हो जाएंगे, क्योंकि अभी आपकी मसल्स जो है ना वीक हैं, कमर की मांसपेशियाँ वीक हैं। वैसे तो आपका दर्द अभी ठीक हो गया है, अच्छा, लेकिन ये बाद में फिर होगा, जब तक मांसपेशियाँ वीक रहेंगी। वीक होने के लिए तो एकदम वो ठीक नहीं होगी, वो उसे स्ट्रेंथ करना पड़ेगा, वो एक्सरसाइज से होगी, ठीक है। तो मैं कुछ एक्सरसाइज जो आपको बताऊंगा वो रेगुलर आपको करनी पड़ेंगी। अभी दर्द देखो कैसा है, नहीं है ना? एक बार इधर फिर जाओ और फिर आके लेटो। 15 मिनट के ट्रीटमेंट में और क्या करोगे, इधर लेटिए।